ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਦੇ ਅਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈਆ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈਆ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖਿਆ ਮੰਗੈ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਧਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਯਾਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਂ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਇਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਬਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਝੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓਂ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਇੱਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦੇ ਆਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝਿਆ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੀਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੀਤਾ ਹੋਏ ਕੀਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੀਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਇੱਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਇੱਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਜ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਜਪ, ਅਸੰਖ ਭਾਉ, ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ, ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਉ, ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁਖ ਵੇਦ ਪਾਠ, ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ, ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਸੰਖ ਦਾਤਾਰ, ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਪਕਸਾਰ, ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਅਲੇ ਵਲਾਇਤਾਰ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਜ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਮੂਰਖੰਦ ਘੋਰ, ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ, ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਚ ਮਲ ਭਖ ਕਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਹਿ ਭਾਰ, ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਜ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ, ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਅਗਮ ਅਗਮ, ਅਸੰਖ ਲੋ, ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਬਖਾਣ, ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤੇ ਸਿਰ ਨਾਹੇ, ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਤਿਬਾਹੇ, ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਓ, ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੁਤਾਓ। ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ, ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਆ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਹੇ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਆ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਆ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਹੋ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉਂ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਜ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਹਿ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣਾ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਆ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਇੱਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰਾਏ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾ ਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੀਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਆ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੱਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤੇ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣਾ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕਿਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋ ਦਾ ਪਾਰ, ਕਿਤੇ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕਿਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕਿਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ, ਕਿਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕਿਤੇ ਦੁੱਖ ਭੁੱਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋਂ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵੈ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲਾ ਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰੇ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੀਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕਿਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹ, ਕਿਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਤੇਹ, ਦਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਆ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ।
ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਸੰਖਾ ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ ਗਾਵੈ ਤੁਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਜਾਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤਾਰੇ ਸੇਹੀ ਤੁਧਰੋਂ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿਤਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨਾ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮ ਪਤ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ ਨਿਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਯੋਗ ਦੋ ਏਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਏ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਆ ਹੈ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜਿਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆ ਕਾਸਕੀ ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਹੈ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਤਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਤੈ ਸੋਨ ਪੰਚ ਪ੍ਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉੱਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਿਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਅੱਖ ਹੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਕਾੜਤ ਕੜੀ ਹੈ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੋਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘੜਤ ਘੜੀਆ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾ ਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਆ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਆ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰ ਤਿੰਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ ਤਾਂ ਕੇ ਰੂਪ ਮੈਂ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਉਹ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨ ਕਹਿ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ
ਵੇਖਿਆ ਵਿਕਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਓ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿੰਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿੰਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੇ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲਖਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾ ਲਵਤਾਰ ਭੁਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਪਾਰ ਸਹਿ ਸਿਆਣਪਾ ਲਖ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕਿਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਏ ਕਿਵ ਕੂੜੈ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਮ ਜਪਾਇਆ ਦੁੱਖ ਨਾ ਠੇਸ
ਆਨੰਦ ਆਨੰਦ ਗੁਣ ਗਾਇਆ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਸ਼ਰਣਾਈ ਆਇਆ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਸ਼ਰਣਾਈ ਆਇਆ ਉਤਰ ਗਇਓ ਮੇਰੇ ਮਨ ਕਾ ਸੰਸਾਰ ਜਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾਇਆ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਸ਼ਰਣਾਈ ਆਇਆ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਸ਼ਰਣਾਈ ਆਇਆ ਅਨਬੋਲਤ ਬੋਲਤ ਮੇਰੀ ਬਿਰਥਾ ਜਾਨੀ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਜਪਾਇਆ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਜਪਾਇਆ ਦੁੱਖ ਨਾ ਠੇ ਸੁਖ ਸਹਿਜ ਸਮਾਏ ਆਨੰਦ ਆਨੰਦ ਗੁਣ ਗਾਇਆ ਮਨ ਕਾ ਸੰਸਾਰ ਜਬ ਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾਇਆ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਸ਼ਰਣਾਈ ਆਇਆ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਸ਼ਰਣਾਈ ਆਇਆ ਬਾਹਾਂ ਪਕੜ ਕੱਟ ਲੀਨੇ ਕਹੋ ਨਾਨਕ
बंधन काटे विचरत आन मिलाया ठाकुर तुम शरण चलो नंद लाल पाठ जो बीती सो बीती आगे समझ चलो नंद लाल पाठ जो बीती सो बीती आगे समझ चलो प्यार से बोलिए धन्यवाद।
पांचवें गुरु नानक गुरु अर्जन देव जी महाराज फरमा रहे हैं, श्रवण कीजिए। दिन रात कमाएड़ो कमाएड़ो सो आयो माथे, जिस पास लुकाय अंदड़ो सो वेखी साथ है। संग देखे करण हारा काए पाप कमाइए, सुकृत कीजे नाम लीजे नरक मूल न जाइए। हर से बोलिए धन गुरु नानक। दिन रात कमाएड़ो सो आयो माथे, जो मैंने कमाई की मेरे मस्तक पर लिखा गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दिन रात जो जो मैं कर्म कर रहा हूँ लिखा जा रहा है। जिस पास लुकाए अंदड़ो सो वेखी साथ है, जिसे छिपा के कर रहा हूँ वो तो साथ में ही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। संग देखे करण हारा, जो सब कुछ करण कराने वाला है, सारी सृष्टि को चलाने वाला, वो तेरे साथ में बैठा तो सब देख रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। संग देखा करण हारा काय पाप कमाई है, फिर पाप क्यों करता है? गुरु अर्जुन देव जी महाराज हमसे सवाल पूछ रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब तुझे पता है कि वो देख रहा है फिर पाप क्यों करता है? सुकृत कीजिए नाम लीजिए, ये पॉइंट बड़े ध्यान से समझना, क्योंकि 99.9% पाप यही होते हैं सुकृत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आज हमारी कृत ठीक नहीं है। बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे, कहते थे नाम कम जप लो, अमृत वेला कम संभाल लो, दान पुण्य कम कर लो, पर धर्म के कीर्त कर लो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सच्चाई की कीर्त, मेहनत की खाओ लूट कर, झूठ बोल कर, कम तोल कर, कम माप कर मत करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर आप सारा इतिहास पढ़ेंगे ना, तो जो सच्चे कीर्त करते थे, चाहे कोई भी हो, गुरु नानक पाशा उसके पास चल कर जाते थे और भाई बालाजी भाई मर्दाना जी से कहते थे दर्शन करो इसके। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा दो लोगों के पास गए, एक अत के पापी उन्हें तारने, एक जो सच्ची धर्म की कीर्त करके खाते थे। उनकी सूखी रोटी भाई लालू की गुरु नानक पाशा ने भाई मर्दाना जी से कहा था इसे दांत मत लगाना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये तुझे पता नहीं कितनी कीमती है कोदरे की रोटी, भाई मर्दाना जी देख के घबरा रही थी, इतनी सूखी इतनी रोटी कैसे खाऊं मैं इतनी मोटी। तो गुरु नानक पाशा कहने लगे थोड़ी खा ले और दांत मत लगाना। और भाई मर्दाना जी ने जब वो रसना पे रखी, वो स्वाद आया जो आज तक कभी नहीं आया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेहनत की कमाई, दसा नौ की कीर्त। गुरु नानक पाशा कहते मैं उसके दर्शन करने खुद आऊं जो धर्म की कीर्त करता हो। वो क्यों? क्योंकि आज के जमाने में किसी की भी नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कुछ ना कुछ हेरा फेरी हम सब करते हैं और इसी वजह से पीछे रह जाते हैं। सुकृत की जाए नाम लीजिए नरक मूल ना जाइए। गुरु अर्जुन देव जी महाराज समझा रहे हैं सच्ची कृत करना, झूठी कृत क्यों करता है? सुकृत, झूठी कृत करके आज तू चार दिन खुश हो भी जाएगा, ये धन तो साथ जाना नहीं है, जाना नरकों में पड़ेगा तुझे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी के वचन कितने कमाल के हैं कि जो झूठी कीर्त करके हेरा फेरी करके कमाते हैं वो उस धन को भोग नहीं पाते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। किसी काम नहीं आती उनके,
तो क्या लाभ? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सच्चे कीर्ति में तो बरकत ही और होती है। हो सकता है 1,00,000 के बदले 50,000 घर में आए, 40,000, 30,000, 20,000 जो भी है, पर शांति, खुशी, खेड़ा घर में बंगलों वाले से ज्यादा होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर हमारा मन नहीं मानता, क्योंकि हम जिस समाज में रहते हैं ना, तोला ही धन से जाता है, तोला ही धन से जाता है। पर गुरुमुख और मन में मुख में फर्क ही है। आज हमारा मन नहीं मान रहा, पर रोज सत्संगत करते रहेंगे, नाम जपते रहेंगे, नित्यनेम बढ़ेगा, जैसे मन ताकतवर हो जाएगा, सही डिसीजन लेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्यों नहीं गुरु मेहर करेगा? गुरु की बात मान के गुरु को आगे रखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर हम डोल जाते हैं। क्यों डोल जाते हैं? मन कमजोर है। मन को ताकत दो, सिमरन बढ़ाओ, नित्यनेम बढ़ाओ, मन सही डिसीजन ले सके। मैं मानता हूँ इतना आसान नहीं होता, स्टेज पर बैठकर बड़ी बड़ी बातें करना बड़ा आसान है, उसे इम्प्लीमेंट करना प्रैक्टिकली बड़ा मुश्किल होता है। पर हम यहाँ पर बैठे हैं गुरु नानक के शरण में, जहाँ पर कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये मेरे बोलने पर नहीं होगा, ये वो बुलवा रहा है, ये ताकत ये देगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आ गया समझ चलो नंदलाला, पाछे जो बीती सो। क्योंकि भुगतना पड़ता है सत्संग, की घटना बीच में याद आ गई मुझे, दास ने बहुत पहले सुनाई थी, बहुत कीमती है, सुन लीजिए। आज भी हो सकता है कईयों को ज्ञान मिल जाए, बहुत संगत, पता नहीं अनगिनत संगत देख रही होती है इस वक्त लाइव। संत जरनैल सिंह जी बड़ी कमाई वाले संत हुए, पहुंचे एक जगह पर राजस्थान में, वहां पर 2 दिन का प्रोग्राम था। एक दिन बीत गया तो दूसरे दिन भी उनका ध्यान गया कि जो हर साल जब हम यहाँ पे आते, हर साल ही जाते थे वहाँ पे वो प्रोग्राम करने, एक्चुअली अपने फिक्स होता है, जहाँ एक बार आदमी जाता है वो संगत कहती दोबारा हो तो शेड्यूल बनता जाता है, वो हर साल वहाँ जाते थे। उन्होंने पूछा कि एक आदमी दिखाई नहीं दे रहा जो बहुत सेवा करता था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सारे बोलिए धन गुरु नानक। कहने की कौन? कहने की वो डॉक्टर साहब, वो डॉक्टर साहब दिखाई नहीं दे रहे जो बहुत सेवा करते थे, वो वहाँ का माना परमाना डॉक्टर था, उसका बड़ा हॉस्पिटल था वहाँ पे, वो दिखाई नहीं दे रहा था। तो सब जो प्रबंधक थे उन्होंने कहा कि सच बात तो ये कि उन्होंने आपके लिए मैसेज भी दिया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो बे इंतहा बीमार है कि उठ भी नहीं सकते बिस्तर से, उनके शरीर में बार बार पानी भर जाता है, कई डॉक्टर पूरा दिन में आके उनके शरीर में से पानी निकालते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मरने की स्थिति पे है, पता नहीं बचेंगे कि नहीं, कोई इलाज नहीं मिल रहा, कुछ नहीं हो रहा, कोई दवाई लग नहीं रही। उन्होंने बेनती भी की थी कि अगर आप आए हैं तो मैं तो आ नहीं सकता, पता नहीं मेरे सांस कितने बचे, मुझे दर्शन दे देना आके घर पे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुषों को तरस आ गया, घर चले गए मिलने। सुकृत की जय, सच्चे कृत कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लेखा देना पड़ता है तब हम रोते हैं, बीज बोते वक्त वाणी कहती है बीज है बिक मंगे अमृत, देखो ये न्याओ, बोता तू जहर है मांगता तू अमृत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कैसे हो सकता है? और फिर रोता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, जब बीज बोया था तब क्यों नहीं विचार किया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
जाके बैठे, बहुत बड़ा घर था, पता चला महापुरुष आ रहे हैं, सगे संबंधी आसपास के पड़ोस के लोग और जितने गुरुद्वारे के मेन मतलब जो भी उसका सर्कल था सारे सारे आगे घर पे कि महापुरुष आए। बड़ा कमरा था जहाँ पे बिस्तर में लेटा हुआ था, डॉक्टर खड़े नर्सें खड़ी, महापुरुष के साथ पास जाके बैठ गए। वो रोने लगा, जोर जोर से रोने लगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो डॉक्टर बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगा। महापुरुष कहने लगे, भाई तुझे तो ज्ञान है, तू सत्संग करता रहा है, इतना क्यों रो रहा है? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, शरीर है इसे अपने किए कर्म भुगतने, दुख सुख चलता रहेगा, इतना क्यों रो रहा है? कहने लगा, मैं इसलिए नहीं रो रहा कि मैं बीमार हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो महापुरुष कहने के, किस लिए रो रहा है फिर? तेरा बड़ा हॉस्पिटल है वो बंद पड़ा है इसके लिए, क्योंकि तू जा नहीं रहा कई महीनों से। कहने लगा, नहीं मैं उसके लिए भी नहीं रो रहा, फिर क्यों रो रहा है? महापुरुषों ने तीन चार चीजें पूछी, वो कहने लगा, मैं इसके लिए भी नहीं रो रहा। कहने, दिन में तीन बार डॉक्टर आते हैं, टीम आती है डॉक्टरों की, तो 25-25, 30-30 इंजेक्शन लगा के मेरे शरीर में से पानी निकालते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुइयां चुभती है मुझे। कहने लगा, अच्छा इसलिए रो रहा है, दर्द होता है तुझे, सुइयां चुभती। कहने लगा, मैं इसके लिए भी नहीं रो रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो तू बता क्यों रो रहा है फिर? कहने लगा, मुझे अपने किए हुए कर्म याद आते हैं इसलिए रो रहा हूँ। कहने लगा, खुल के बता फिर क्या कर्म किए तूने? कहने लगा, डॉक्टर हूं ना मैं, ये घटना 45-50 साल के करीब पहले की है, उस वक्त पैसे की बहुत वैल्यू होती थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगा, मैं एक पेशेंट को देखने के 5 रुपए लेता था, फिक्स रेट था मेरा, लाइन लगती थी, मैं मशहूर डॉक्टर अपना हॉस्पिटल, एक पेशेंट को देखने के 5 रुपए लेता था, उसे गोली देता था, और अगर इंजेक्शन लगाना पड़े तो 10 रुपए लेता था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो मैं पेशेंट को झूठ बोलता था कि तू ज्यादा बीमार है, इंजेक्शन लगाना पड़ेगा, और बीमार वो होता नहीं था, जरूरत नहीं होती थी, पर 5 रुपए के लालच में कि मुझे 5 रुपए ज्यादा मिलेंगे मैं पानी का इंजेक्शन लगा देता था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दवाई का नहीं, पानी का, क्योंकि दवाई की जरूरत है ही नहीं, और पेशेंट को क्या पता मैं 5-5 रुपए के लिए मैंने हजारों इंजेक्शन लगाए पानी के। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आज वही पानी से, वही इंजेक्शनों से मेरे भीतर से पानी निकाला जाता है रोज। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मुझे अपने किए हुए कर्म याद आते हैं, शर्मिंदा होता हूँ उसके लिए रोता हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रोंगटे खड़े हो जाने चाहिए सुनकर, जो हम गलत काम करते हैं, मिलावट करते हैं, जो कुछ भी करते हैं जीवन में, लेखा देना पड़ता है, और जो कर वो रहा है, भोजन सारे घर वालों ने खाया है उसकी कमाई का, वो नहीं बीमार पड़े, बीमार ये पड़ा है जो करेगा सो भरेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कर्मी अपो अपनी है, घर वालों को साथ में दुख उतना भुगतना पड़ेगा कि बीमार है, पर उतना नहीं जितना वो भुगत रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुषों ने यहाँ पे दो बातें कही बड़ी कीमती, जो हमारी समझने के लिए बड़ी जरूरी है। संत जनैल सिंह जी कहने लगे, खुश हो गए, कहने लगे बड़ी खुशी हुई तेरी बात सुनकर। कहने का खुशी किस बात की? कहने लगे, तेरी सारी बिरादरी खड़ी है, तेरे घर वाले, तेरे रिश्तेदार, तेरे पड़ोसी, जो गुरुद्वारे की प्रबंधक कमेटी है, जो तेरा सर्कल है, सबके सामने तूने सच कबूल किया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो सच कबूल कर लेता है, सच, बहुत बड़ी हिम्मत चाहिए। कहते लोग मर जाते हैं, इज्जत ना चली जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर तूने अपनी इज्जत की परवाह नहीं की, तूने यहाँ सच बोला कि तूने क्या किया है, तो चुप भी रह सकता था, पर तूने बोला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और कहने के दूसरी सबसे बड़ी बात, सबको समझने के लिए कहने के, जितनी संगत खड़ी थी, ये इसने सच क्यों बोला?
सबसे पहले तो इसे अपनी गलती को पता चला। कई लोग मर जाते हैं दुखियों के, पता नहीं चलता गलती क्या की। फिर जो बोलिए धन गुरु नानक, मन ही नहीं मानता कि हमने कुछ गलत किया है। हम अपने मन को समझाते हैं, हमारे तर्क होते हैं ना, क्या करें, मजबूरी है, दुनिया ऐसी है, नहीं करेंगे तो नहीं चलेगा, ये सारी बातें हमारे तर्क होते हैं ना। हम अपने मन को समझा लेते, तूने कुछ गलत नहीं किया। फिर जो बोलिए धन गुरु नानक, पर कहने लगे तूने सच पता क्यों बोला, क्योंकि तू सत्संग करता रहा है, सत्संग करता रहा है, तू सत्संग सुनता रहा है, सेवा करता रहा है, सिमरन करता रहा है, वो अलग बात है, तू उस पे चल नहीं पाया, पर तेरे सत्संग ने तुझे ज्ञान दिला दिया कि तूने गलत किया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, तेरे सत्संग ने तुझे वो ताकत दे दी कि तूने सबके सामने एडमिट किया कि मैंने गलत किया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे अब तेरा ये रोग थोड़े समय में ठीक हो जाएगा, क्योंकि तूने सबके सामने खोल दिया अपनी बात। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये पॉइंट समझने वाला है सात संगत जी, मर्यादा है, मर्यादा है गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की बनाई हुई। दो बातें हैं, अगर कोई सत्संग में खड़ा हो के अपने गले में पल्ला डाल के हाथ जोड़कर अपने गुनाह बताकर माफी मांगे कि मैंने ये गुनाह किया है, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के वचन है सारे पाप उसके माफ हो जाते हैं, पर हिम्मत चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम तो यहाँ पे लोगों को दिखाते हैं कि हम कितने नेक हैं, गुनाह छिपाते हैं, दिखाता कौन है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये मर्यादा है। दूसरी मर्यादा है पांच प्यारों के पास, पांच प्यारे जीवन वाले, ऊंचे सूचे जीवन वाले जो अमृत चुकाते हैं, पांच प्यारों के पास हाथ जोड़कर पल्ला डाल के अपने गुनाह बताए कि मैंने ये किया है, फिर वो जो सजा दे वो सजा वो निभाए, गुनाह माफ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सच, सच की तो वैल्यू इतनी ज्यादा है ना, हम समझ नहीं पाए। जहां सारी दुनिया में तो झूठ बोलते हैं, दो जगह छोड़ देनी चाहिए, कोई संत महापुरुष हो सच बोलो, सत्संगत हो सच बोलो, नहीं बोल सकते चुप कर जाओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सच, सच वो सीढ़ी है जो सीधा गुरु तक लेती, सारे गुनाह गुनाह बख्शा देती। सच वो चीज है, कितने उदाहरण मेरी आंखों के सामने इस वक्त आ रहे हैं। दास ने पहले भी घटना सुनाई थी, बाबा महार राम सिंह जी के पास एक कुछ लोगों की टीम आ गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आपस में रिश्तेदारी है, कोई मामा है, कोई चाचा है, कोई छोटे छोटे बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं। बाबा महार नाम सिंह जी, बाबा नंद सिंह जी के मुर्शिद अंतरजामी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। देखा उनको, वो बैठे हैं, लंगर खाने आ गए थे, भोजन मिलता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो महापुर पूछ लेंगे क्या काम करते हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो कह लेंगे व्यापारी है, ये करती है, वो करते हैं। एक लड़की बैठी थी 14-15 साल की, आगे आगे महापुरुष अंतर जामे पूछने लगे क्या काम करती है, तो सबने उसे घूरा चुप रे बोलना मत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर उसने सच बोला, कहने का हम चोर हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा महाराज सुन जी बहुत खुश हुए, बहुत खुश हुए, कहने क्या करते हो चोरी। वो सारे परिवार घूरने लग गया, तूने क्या किया, महापुरुषों के सामने बता दिया कि हम चोर हैं, पर वो सच बोल रही है। एक छोटी लड़की केवल सच बोल रही है, सबने झूठ बोला। कहती है हम पहले घरों के बाहर बैठे रहते, कई दिन देखते कभी आता है कभी जाता है, सारी रेकी करके बाद में जब समय देख के चोरी कर लेते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा महार राम सिंह ने देखा उसके हाथ में एक छड़ी थी, जैसे बच्चे के हाथ में होती है, कहने लगे ये छड़ी हमें दे दे, तुझे रानी बना देते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसके सच्चाई पे खुश हो गए, उसने वो छड़ी दे दी, चले गए वो लोग, उसको डांटते रहे पूरा टाइम कि तूने क्या किया ये वो। कुछ समय बाद पकड़े गए चोरी करके,
राजा ने सबने सब जेल में है। राजा जेल में चक्कर मारने आया, इस लड़की को देखा, इस पे मोहित हो गया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, अपनी रानी बना दिया। ये सच्ची घटना है, वो उसका नाम आया है रानी सेंसण, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुषों के सामने सच बोला कि मैं चोर हूँ, महापुरुषों ने चोर से रानी बना दिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक और बड़ी प्यारी घटना है, सबने नाम सुना होगा, बहुत बार आता है, प्रिंसिपल गंगा सिंह जी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सच बोलना, कैसे सच बोलना सारे पाप माफ करवा देता है, कैसे सच बोलना एक अवस्था दिलवा देता है, सच, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर कौन बोल सकता है सच, भीतर ताकत चाहिए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आइए दो पंक्तियां गा लें। आगे समझ चलो नंद लाल पर जो बीती सो बीती, आगे समझ चलो नंद लाल पर जो बीती सो बीती, आगे समझ चलो नंद लाल पाच जो बीती सो बीती, आगे समझ चलो नंद लाल पाच जो बीती सो बीती। ये सत्संग का लाभ क्या है, हम यहाँ रोज आके बैठते हैं, रोज सुनते हैं, रोज उपदेश सुनते हैं, भजन कीर्तन सुनते हैं, कुछ तो बदलाव आना चाहिए। अपने आप को चेक किया करो, कुछ परसेंट तो सच बोलना शुरू करो, पांच पहले बेमतलब जो झूठ बोलते हैं उनको तो बंद करें, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमारा स्वभाव ही बन चुका, हमें पता ही नहीं चलता, मेरे समेत मैं भी कोई भी हो, घर से निकलेंगे कहाँ पहुंचे, आधे रास्ते में पहुंच गया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, हमारा स्वभाव बन चुका है, जिससे कोई फायदा भी नहीं, कोई नुकसान भी नहीं, सामने वाला कोई नारद, पर हमें झूठ बोलना है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शुरुआत तो यहीं से होगी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, थोड़ा बदलाव आए जरूर, अपने मन पे विचार करना, बंदे खोज दिल हर रोज ना फिर परेशानी माए। अगर तू रोज दिल को खोजेगा अपने, परेशानी में नहीं आएगा फिर, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। प्रिंसिपल गंगा सिंह जी एक बहुत बड़े लिखारी हुए, बहुत बड़े कथावाचक हुए, प्रवचन वाले हुए, बस उस जमाने में कैमरे नहीं थे, नहीं तो उनकी रिकॉर्डिंग्स मिल जाती, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर उनकी किताबें हैं जिनको पढ़ के बड़े बड़े ज्ञानी या विद्वान आज भी कथा करते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। शिमला में प्रोग्राम, उन्हें बुलाया गया, संगत बैठी हजारों की तादाद में, वो कथा कर रहे हैं, वहां पर कौन आए हुए हैं, संत अतर सिंह जी मस्तों आने वाले भी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, अत की कमाई वाले संत, संत अतर सिंह जी मस्तों आने वाले, बाबा मां हरनाम सिंह जी हमेशा इनका नाम लिया करते थे, कभी मैंने कोई साखी उनके जीवन की नहीं पढ़ी कि वो उनसे मिले हो या उनके उनसे मुलाकात कभी हुई हो शरीर करके,
पर हमेशा संत अतर सिंह जी मस्तवाणी का नाम लिया करते थे बाबा महार नाम सिंह जी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो वहां पर बैठे हैं श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के हजूरी में चौर सेव कर रहे हैं संत अतर सिंह जी मस्तवाणी वाले, और यहाँ पर जहाँ मैं बैठा हूँ वहां पर बैठे प्रिंसिपल गंगा सिंह जी प्रवचन कर रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। संगत सुन रही है और प्रवचन किस पर चल रहे हैं, टॉपिक क्या है, दसम द्वार। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अनहद नाद, प्रकाश, शब्द जाप, ऊंची ऊंची अवस्थाओं की बातें, जो महाज्ञानियों की ब्रह्म ज्ञान की बातें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और प्रिंसिपल गंगा सिंह जी कहने लगे, कथा करते करते मैंने संत अतर सिंह मस्तवाणी की तरफ देखा तो आंखें बंद करके बड़े ध्यान मगन होकर कथा सुन रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चौर साहब करते हुए श्री गुरु ग्रंथ साहब जी को कहने लगा, मेरे मन में अहंकार आ गया, भाई मैं क्या प्रवचन करता हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, कि लोग मुझे कितने ध्यान से सुनते हैं, दुनिया भी सुन रही है, संत महापुरुष भी आंखें बंद करके मेरे प्रवचन सुन रहे हैं। कहते जैसे मेरे मन में ये बात आई मैं समझ गया मुझ में अहंकार आ गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि ज्ञानी थे वो भी। उन्होंने अनाउंस कर दिया कि भाई हम जितने भी प्रबंधक हैं, जितने भी हम हैं, जो भी आए हैं, जो बड़े बड़े, जो जिनको लोग सुनते हैं, कीर्तनी कथावाचक, सब बर्तन धोने की सेवा करेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सब झूठे बर्तन संगत के धोएंगे ताकि मन की मैल उतरे, अहंकार से भर जाते हैं हम। उन्होंने स्टेज पे ये बात कह दी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कितनी बड़ी ज्ञान की बात है। यही हुआ, दसम द्वार की बात, अनंत नाद की बात, शब्द जाप की बात, भीतर प्रकाश की बात, ये सारी बातें कथा वो करते रहे, लोग सुनते रहे हैरान होकर, और महापुरुष जुड़े रहे। जब वो बर्तन की सेवा करने गए, प्रिंसिपल गंगा सिंह जी खुद बताते हैं, मैं गया सेवा करने तो देखा संत अतर सिंह जी मस्तवाणी वाले वो पहले ही बर्तन की सेवा कर रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। संत अतर सिंह जी मस्तवाणी वाले संगत के झूठे बर्तन धो रहे हैं और मुझे देखकर कहने लगे, इधर आ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इधर आ। और हाथ में हाथ डाल दिया, जैसे मित्र मित्र के बाँव में हाथ डालते हैं ना, हाथ में हाथ डाल के कहने लगे, बहुत अच्छा किया आपने, क्या कितने प्यारे प्रवचन किए, इतना रस आपके प्रवचनों में, और आपने तो दसम द्वार, अनहद नाद, शब्द जाप, प्रकाश, ये सारी बातें कही, आपने तो बड़ा रस माना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बताओ ना वो रस कैसा होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। संत अतर सिंह जी मस्तवाणी की विनम्रता देखिए, कहने लगे, आपने इतना रस माना होगा, आपने अवस्था का ऐसा व्याख्यान किया है, मुझे बताओ ना वो रस कैसा होता है। संत अतर सिंह जी कह रहे प्रिंसिपल गंगा सिंह जी से, तो प्रिंसिपल गंगा सिंह जी कहने लगे, जैसे हम विद्वान लोग होते हैं, मैं कहने ही वाला था, बातें बनाने ही वाला था कि ऐसा होता है वैसा होता है, बड़ा आनंद आता है, 100 बातें बना सकता है इंसान, पर कहने लगे पता नहीं उनके कहने में क्या था, उनके स्पर्श में क्या था कि मैं झूठ नहीं बोल पाया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे मैंने सच कह दिया। सच क्या कह दिया, बात चल रही सच की, संतों महापुरुषों के सामने सच बोलने का क्या लाभ होता है संगत में। कहने लगे महापुरुषों सच बोलूं तो मैं तो किताबें पढ़ के बोल रहा था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मुझे इतना भी अनुभव नहीं है, मुझे तो पूरा यकीन भी नहीं है कि ये जो ग्रंथों में लिखा है सच लिखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मुझे तो यकीन भी नहीं है कि ये सब होता है, ऐसा रस होता है, मुझे तो पढ़ा है, मैं सुना रहा हूँ,
मैंने थोड़ा सा भी रस नहीं माना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब यहाँ पर इन्होंने क्या कर दिया, वो काम जो कोई नहीं करता, सच बोल दिया महापुरुषों के सामने, चाहे इज्जत चली जाए पर सच बोलना है संतों के सामने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसका फल क्या मिला, संत उत्तर सिंह जी मस्ती वाले कहने लगे, कहने गंगा सिंह ग्रंथों में लिखा झूठ थोड़ा होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ग्रंथों में लिखा एक एक अक्षर सच होता है, वो महापुरुषों का अनुभव होता है जो ग्रंथों में पढ़ के तूने बताया। तो प्रिंसिपल गंगा जी कहने लगे, मैंने हाथ जोड़ दिए, क्या सच में ऐसा रस होता है, कहने लगे हाँ होता है, आपने माना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे संत उत्तर सिंह जी की आंखें बंद हो गई, आंखों में से आंसू निकलने लगे। कहने लगे ये रसना बयान नहीं किया जा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस रस को बयान नहीं किया जा सकता। और ये कहकर एक हाथ मेरे हाथ में मिलाया हुआ था, दूसरा हाथ कहने लगे मेरे सर पे रख दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। प्रिंसिपल गंगा सिंह जी लिखते हैं सच कहा था उन्होंने कि ये बयान नहीं किया जा सकता, नहीं तो मैं लिख कर जाता कि क्या रस आया मुझे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस रस को बयान नहीं किया जा सकता जो उस वक्त उन्होंने मुझे अनुभव कराया, जो मेरी किस्मत में नहीं था, जो मेरे ना मेरा कोई उसके हिसाब से मेरे कोई जाप था, ना मेरे कोई करनी थी ना कमाई थी, केवल मैंने संतों के सामने सच बोल दिया तो मुझे उस रस का अनुभव करा दिया उन्होंने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है साथ संगत जी, सच। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जहाँ झूठ वहाँ पाप, जहाँ सच वहाँ आप। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो हो गया सो हो गया, अब तो समझ जाए। आगे समझ चलो नंद लाल पाच जो बीती सो बीती। चलो नंद लाल पाच जो बीती सो बीती। आगे समझ चलो नंद लाल पाच जो बीती सो बीती। आगे समझ चलो नंद लाल पाच जो बीती सो बीते। आगे समझ चलो नंद लाल पाच जो बीते सो बीते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सबसे पहली शर्त अपने गुनाह बख्शाने की, कि मानो कि मैं गुनाहगार हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कभी ये मत कहा करो कि मैंने कोई पाप नहीं किया, मैंने कोई गलत काम नहीं किया, मेरे साथ ऐसे क्यों, कभी मत कहा करो। ये सबसे बड़े ज्ञानता की निशानी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कल हमने समझा था अचेत पाप कितने होते हैं, इसकी तो लिस्ट है, उसके लेके बैठ जाए तो पूरा साल ही कथा करते रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आओ
अब एक बख्शाने की कविता पढ़ लेते हैं। सच्चे पातशाह मेरी बख्श खता, मेरी खता बख्श दे। मैं नहीं माना तू बेअंत तेरा अंत न जाना, तू नहीं बख्शेगा तो पातशाह कौन बख्शेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तू ना सुने और कौन सुने। ये जो टॉपिक चल रहा है ना कि सबसे बड़ा पाप कौन सा होता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ये जो कंफ्यूजन है कि पाप धर्म के हिसाब से बदलता है, पुण्य धर्म के हिसाब से बदलता है, हमें तत् ज्ञान चाहिए, हमें ब्रह्म ज्ञान चाहिए कि असली पाप क्या है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और वो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी हमें देंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। हमें तत् तक पहुँचना है। गुरु नानक मेरे करे सर पे हाथ रख के सेवा ले। आप गुरु को अरदास किया करो रोज, पातशाह भाई साहब के सर पे हाथ रखो ताकि वो सही बात हमें सही बात बता सके। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सच्चे पातशाह मेरी बख्श खता, मैं नहीं माना तू बेअंत तेरा अंत न जाना।
हो मंगिया मुरादा पाए रट के
जप के सर नाही दाता बक्षो चरना दा प्यार नाम जपान तू बे अंत तेरा अंत ना जान सच्चे मेरी बख्श कथा मैं मारा बेअंत तेरा अंत ना जाना शाह
بخش خطا میں نے مانا दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई हमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है करतारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब रन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या जो पर चाहो सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा सब तुझ जो करियो रचा राख लियो मुझे राखन हार साहिब संत साहिब प्यार दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विष्ण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हम जमन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तो सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान पट पट के पट पट की जान जब उद करक करा कर तारा प्रजा
ਜਾ ਤਰਤ ਤਬ ਦੇ ਅਪਾਰਾ ਜਬੁਆ ਕਰਤ ਕਰਤ ਕਬੋ ਜੇ ਤੇ ਬਦਨ ਸ੍ਰੇਚ ਸਭ ਧਾਰ ਆਪ ਆਪਣੇ ਬੋਝ ਉਤਾਰ ਤੁਮ ਸਭ ਹੀ ਤੇ ਰਹਿਤ ਨਿਰਾਲਮ ਭੇਦ ਭੇਦ ਅਰਿਆਲਮ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨਿਰਵਕਾਰ ਨਿਰਲੰਬ ਆਦ ਅਨਿਲ ਅਨਾਦ ਸੰਭ ਤਾਂ ਕਾ ਮੂੜ ਉਚਾਰ ਤੁਭੇਦਾ ਪੇਵ ਨ ਪਾਪ ਤੁਭੇਦਾ ਤਾਂ ਕੋ ਕਰਪਾਨ ਅਨਮਾਨ ਮਹਾ ਮੂੜ ਕਛ ਭੇਦ ਨ ਜਾਣ ਮਹਾਨ ਦੇਵ ਕੋ ਕਹਿ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਾ ਚੇਨਤ ਨੈ ਪੈ ਆਪ ਆਪਣੀ ਬੁੱਧ ਹੈ ਜੇਤੀ ਭਿੰਨ ਭਿੰਨ ਤੋਇ ਤੇ ਤੁਮਰਾ ਲਖਾ ਨ ਜਾਇ ਪਸਾਰਾ ਕੈ ਸਜਾ ਪ੍ਰਥਮ ਸੰਸਾਰਾ ਏਕੈ ਰੂਪ ਅਨੂਪ ਸਰੂਪਾ ਅਨੰਤ ਪਇਓ ਰਾਵ ਕੈ ਕੋਪਾ ਅੰਡਜ ਜੇਰਜ ਸੇਤਜ ਕੀਨੀ ਕੁਝ ਖਾਨ ਬਹੁ ਰਚ ਦੇ ਕਹੋ ਕੁਲ ਰਾਜਾ ਹਵ ਬੈਠਾ ਸਮਟ ਪਿਓ ਸੰਤਰ ਬੈਠਾ ਸਗਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟ ਦਿਖਾਏ ਅਚੰਭਵ ਆਦ ਜੁਗਾਦ ਸਰੂਪ ਸੇ ਅੰਭਵ ਅਵਰ ਇੱਛਾ ਮੇਰੀ ਤੁਮ ਕਰੋ ਵਾਰ ਅਸਿਕ ਸੰਗਰੋ ਦੁਸ਼ਟ ਜਿਤੇ ਉਠਵਤ ਉਤ ਪਾਤਾ ਸਗਲ ਮਲੇਸ਼ ਕਰੋ ਰਣ ਕਾਤਾ ਜੇ ਅਸ ਤੁਝ ਤਵ ਸਰਣੀ ਪਰੈ ਕਹਿ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖਤ ਹਵ ਮਰੈ ਉਰਕ ਜਵਨ ਪਗ ਪਰੇ ਤਿਹਾਰੇ ਤਿਨਕੇ ਤੁਮ ਸੰਕਟ ਸਭ ਜੋ ਕਲ ਕੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਰੱਛਾ ਹੋਏ ਤਾਏ ਸਭ ਕਾਲਾ ਦੁਸ਼ਟ ਅਰਿਸ਼ਟ ਕਰੇ ਤਤ ਕਾਲਾ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਸੰਜਾਏ ਨਿਹਾਰੋ ਆਕੇ ਤਾਪ ਤਨਗਮੋ ਹਰੋ ਔਰੇ ਤੁ ਸਿੱਧ ਕਰਮੋ ਸਭ ਹੋਈ ਦੁਸ਼ਟ ਛਾ ਛੈ ਸਕੇ ਨ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਿਨ ਤੁਮੇ ਸੰਭਾਰਾ ਪਾਸ ਤੇ ਤਾਏ ਜਿਨ ਨਰ ਨਾਮ ਤੇ ਹਾਰੋ ਕਹਾ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਰਹਾ ਖੜਗ ਕੀਤ ਮੈਂ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪੋ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੀ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਲਿਓ ਬਚਾਈ ਖੜਗ ਕੀਤ ਮੈਂ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪੋ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੀ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਲਿਓ ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ ਆਨੰਦ ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰ ਕਾ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇ ਕੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਇਆ ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਅੰਗੀਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰ ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੁਭਾਵੇ ਕਹੇ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ
ਸੱਚੇ ਸਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਈ ਘਰ ਤੇਰੇ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ ਸੱਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗੁਣ ਆਈਆਂ ਕਰਸਾਨ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੂਜ ਆਈਆਂ ਸਭਾਗੇ ਸਬਦ ਵਾਜੇ ਕੱਲਾ ਜਿ ਕਰਤਾਰੀਆਂ ਪੰਜ ਦੂਤ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟ ਕੁਮਾਰਿਆ ਮਨ ਸੁਣੋ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਸੂਰੇ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਿਆ ਭਰਪੂਰੇ ਬਿਨਵੰਦ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਧੁਰੇ ਸਲੋਕ ਪਾਉਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਂ ਆਈਆਂ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹਦੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਅਬ ਹਮ ਮੰਤਰ ਜਾਪ ਕਰੇਂਗੇ ਨਮਃ ਸ਼ਿਵਾਯ
ಶ್ರೀ
जय गुरु जी की।